16 दिनों बाद। एक मोर ये थी मेरे को, दूसरी मोर भी थी, ये लगी हुई कड़ी दिखाई थी पैर में नंबर वाली। अच्छा दोस्तों एक कड़ी डली हुई ऐसे और मोरे भी लगी हुई है। आज ही वापस आया सामने करे बू से। हाँ जी कितने दिनों बाद वापस आया बू? 16 दिनों बाद। छोड़ दें तो बीच में खाएगा भी ये रहा जी। अच्छा